बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है हाइड्रालिन सिरप। जिन लोगों को खांसी का प्रॉब्लम है या काफ़ी दिनों से खांसी आ रही है तो बेहतरीन सिरप है हाइड्रालिन सिरप। वीडियो शुरू करने से पहले सब दोस्तों से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हमारे पास हाइड्रालिन सिरप, इसकी कंपोजिशन में चार चीजें आती हैं। हम देखते हैं कौन कौन सी। सबसे पहले है अमाइनोफाइलिन, डाइफेनहाइड्रामिन, अमोनियम क्लोराइड और लास्ट पे है मेंथोल। तो देखते हैं इसके क्या काम है, इसका क्या फंक्शन है। पहले अमाइनोफाइलिन, ये एज ए ब्रोंकोडायलेटर, मतलब कि सांस की नालियों को खोलता है, उसमें जो बंदिश है बलगम वगैरह उसको उसको साफ करता है ताकि हमें सांस लेने में दुश्वारी ना हो। दूसरे नंबर पे डाइफेनहाइड्रामिन, इसको हम एंटी हिस्टामिन के तौर पर लेंगे, एंटी एलर्जी के तौर पे काम करेगा। और तीसरे नंबर पर अमोनियम क्लोराइड, ये बलगम के अखराज के लिए इस्तेमाल होता है। और लास्ट पे है मेंथोल। मेंथोल बहुत ही मेडिसिन में इस्तेमाल होती है, सूथिंग फील के लिए इस्तेमाल करते हैं। बेसिकली ये कफ सिरप है। तो इसकी अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो साइड इफेक्ट इसका ये है कि सिरप पीने के बाद थोड़ी सी गनोदगी हो जाती है। ओवरडोज लेने की वजह से वॉमिटिंग या नोजिया या स्टमक डिस्टर्बेंस, इस तरह की साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज कह लें कि जिनकी एज 10 ईयर प्लस है वो 2 टाइम सुबह शाम एक एक चाय का चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिनकी 18 साल से प्लस एज है वो 2 चाय के चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कोई भी मेडिसिन अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें। शुक्रिया।